हेलो फ्रेंड्स वालकम बैक तो मैं यूट्यूब चैनल ग्रेटी लाइव विद रोशनी मैं हूं रोशनी फ्रेंड्स आज हम कॉफी मकर यूस करेंगे कुछ डिया वाइए बनाएंगे विद धी हैल्प आप जू ट्रोप इसके लिए हमें एक रोलर की जुरत पड़ेगी त मेरे पास रखा हुआ था जिसमें बच्चों की कवर्स आते हैं फर्स्ट आफ आफ ऑल हम ग्लूगन की हेल्प से कॉफी मक पर ग्लू लगाएंगे देन इसके ऑल अराउंड हम जूट रोप को कवर अप करेंगे पूरा हमें टॉप टू बॉटम जूट रोप को कवर अप कर सकते हैं और भी किसी ब्लू इस्टिक्स का यूज कर सकते हैं जूट रोप को लगाने के लिए तो आईए हम देखते हैं इस प्रकार से हमने यहां पर कॉफी मग में जूट रोप को कवर अप कर लिया है जितनी हमें चाहिए थे अब हमें कार्ट बूट का टुकड़ा लेंगे और कार्ट बूट की टुकड़े में हमें उसके ओल अराउंड चारो तरफ जूट रोप को कवर अप करते हुए जाना है पूरी तरह से अच्छी तरह से मेक्शूर का लेजे कि आपकी जूट रोप स्टिक हुई है या नहीं हुई है नेक्स्ट प्रोसेस हम रोलर के लिए भी सेम प्रोसेस करेंगे कि हम उसके ओल अराउंड पूरा टॉप टू बॉटम हमें जूट रोप को कवर अप करते हुए जाना है इस प्रकार आप देख सकते हैं कि हमने कार्ट बूट के टुकड़े को रोलर को पूरी तरह से कवर अप कर लिया है जूट रोप से अब हम यहाँ फिक्स करके देखेंगे कि हमने जो कॉफी मक को बनाया था वह पूरी तरह से हम उसका प्लेस सेट करेंगे कि हमें कहां कहां पर इसे इस्टिक करना है रोलर में अब हम कॉफी मक को कुछ डेक्वरेट करेंगे तो मेरे पास पर्ल और स्टोन्स रखे वे थे तो मैंने इनका यूस किया यहां तो मैंसे इस्टिक करने के लिए पेविक्रिल का यूस कर रही हूँ तो हम यहाँ पर पर्ल को स्टिक करेंगे पर्ल का डेक्वरेशन करेंगे क कॉफी मक के ऊपर इसी प्रकार से मैंने चारू कॉफी मक को डिकॉरेट कर लिया है परल की हेल्प से नाव मेरे पास कुछ लेस रखी होई थी तो मैंने यहाँ पर फेविक्रिल की हेल्प से लेस को भी लगाया है उसका मैंने यूज कर लिया है और कार्टबोर्ड के टुकड़े में भी लगा दिया है ताकि यह और जादा ब्यूटिफुल लगे अब हम कॉपी मक को रोलर में गलुगन की हल्प से स्टिक करेंगे कॉफी मप को स्टिक करने के बाद अब हम कार्डबोर्ट को और इस रोलर को स्टिक करेंगे विद्धी हेल्प अब ग्लू गन और मिक्शूर करेंगे कि यह प्रॉपर्ली उस कार्डबोर्ट पे लग जाए यू कन सी नाओ हमने इसे स्टिक कर लिया है और इस रेडी फॉर होम डेक्योर इफ यू लाक तो वाच मैं वीडियो तो प्लीज लाइक शेर और सब्सक्राइब तो मैं चैनल तिल देन बबाई झाल झाल